मैं जैसा इंसान हूं, मैं आगे के लिए ज्यादा प्लान नहीं करता। आई बिलीव इन स्टेइंग इन द प्रेजेंट एंड डूइंग द बेस्ट आई कैन इन द प्रेजेंट। तो जो मैं प्रेजेंट में हूं, मैं उसमें अपना बेस्ट करना चाहता हूं, और उसके बाद जो फ्यूचर में होगा वो आएगा नहीं आएगा। बिकॉज आई थिंक ये जो हम प्लान करते हैं ना, बहुत बार डिसअपॉइंटमेंट्स उससे होती है। आई डोंट से कि प्लानिंग नहीं करनी चाहिए, लेकिन क्या होता है कि जब आप प्लान करते हैं और चीजें, क्योंकि हमारे पास बहुत से सर्कमस्टेंसेस हमारे हाथ में नहीं होते हैं, तो जब हम प्लान करते हैं कुछ चीजें जो आपके साथ नहीं हो पाती हैं, तो उसकी वजह से फिर डिसअपॉइंटमेंट आती है। तो इससे अच्छा जब आप प्रेजेंट में हैं, अपना बेस्ट करें और उससे खुश रहें, और उसके बाद एवरी स्टेप अगर आपने अच्छा किया तो और आगे अच्छा ही होगा।